दोस्तों यहाँ पे ये लड़की अपने बॉयफ्रेंड के साथ में बहुत ही तगड़ा प्रैंक करने वाली है। सबसे पहले ये लड़की अपने मुंह के ऊपर बहुत ही खतरनाक डरावने मास्क को पहन लेती है और जल्दी से खाल जैसे कपड़े को भी पहन लेती है। और इस लड़की ने बेड के ऊपर नकली पैर और नकली हाथों को भी रखा होता है। उसके बाद लड़की अपने बॉयफ्रेंड के पास में जाकर लेट जाती है और दूसरी तरफ से कैमरामैन सबको शूट कर रहा होता है। और दोस्तों आगे जो होने वाला है उसको देखकर तो आप लोग भी कभी हंसने लगोगे, पर उसको देखने से पहले दोस्तों अगर आप लोग भी इंडिया से सच्चा प्यार करते हो तो वीडियो को एक लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब जरूर से कर देना। अगर आप लोग ऐसा नहीं करोगे तो समझ जाऊंगा आपको इंडिया से प्यार नहीं है, इंडिया वालों ने तो लाइक कर भी दिया होगा। और दोस्तों एंड में लड़की उस लड़के के मुंह पर नकली हाथ को लगाने लगती है। उसके बाद वो लड़का उठ जाता है और आगे आप लोग देख ही सकते हो।